हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हो कि जो ये अमरूद है इसमें फल आना शुरू हो गए हैं। और ये हमारे घर का एक छोटा सा पौधा था जो इस बार इसमें फल आए हुए हैं। तो ये अच्छे खासे मतलब इसमें अच्छा खासा फल आया हुआ है। ये एक में आप देख सकते हो कि तीन तीन चार चार हैं। और ये अभी बहुत बड़ा नहीं है, मतलब पिछले 2-3 साल का लगाया हुआ पौधा है। तो लेकिन बहुत अच्छा है इसमें, मतलब इस बार फल आ गया है। ये बहुत अच्छा है, आप इसको बहुत करीब से देख सकते हो कि इसमें मतलब इतने हैं। फिर इसके ऊपर वाले में से है, फिर इसके ऊपर वाले में आप देख सकते हो ऐसे है। तो ये ऐसे हर जगह लगे हुए हैं।